ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਹੇਮਕੁੰਡ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੇਟ ਨੇ 20 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਖੁੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵੀ ਪਲੈਨ ਬਣਾਇਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੇਮਕੁੰਡ ਸਾਹਿਬ ਯਾਤਰਾ 'ਤੇ। ਅੱਜ ਤਰੀਕ 18 ਮਈ 20 ਮਈ ਨੂੰ ਗੇਟ ਖੋਲ੍ਹੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਬਾਈਕ ਰਾਈਡ ਕਰਨਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਤੋਂ ਗੋਬਿੰਦ ਧਾਮ ਤੀਕਰ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਰਹੋ। ਆ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲਾਈਕ ਸਾਡਾ ਪਲੈਨ ਤਾਂ ਸੀ ਸਵੇਰੇ 5 ਵਜੇ ਨਿਕਲਣ ਦਾ, ਬਟ ਸਾਡਾ ਮੌਸਮ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੌਸਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ, ਮੀਂਹ ਰੁਕਿਆ, ਹਵਾ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਆ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਅਗਲੇ 5 ਮਿੰਟ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨਿਕਲ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਮੇਰਾ ਬੈਗ ਰੈਡੀ ਆ, ਬਾਈਕ ਰੈਡੀ ਆ, ਆਹ ਵਾ ਕੰਨੂ, ਆਹ ਵਾ ਪ੍ਰਭ, ਦੋਵੇਂ ਵਿਚਾਰੇ 3:30-4 ਵਜੇ ਦੇ ਉੱਠੇ ਆ। ਆਹ ਮੇਰੀ ਮਾਤਾ, ਮਾਤਾ ਬਾਏ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ। ਓਕੇ ਓਕੇ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਨਿਕਲਣ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ। ਵੇਖਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਆ, ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਅਪਡੇਟ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਰਸਤੇ ਦੀ। ਸੋ ਬਾਈ, ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜੀ ਹਲਦਵਾਨੀ। ਹਲਦਵਾਨੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਿਲਿਆ? ਵਿੱਕੀ ਡੌਨ। ਹਾਂ, ਔਰ ਜੋ ਵੀਵਰ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਵਲੋਗ ਵੇਖਣਾ, ਉਹ ਇਹਦਾ ਲਿੰਕ ਮੈਂ ਪਾ ਦੂੰਗਾ। ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਆਹ ਵਲੋਗ ਕਰੂੰਗਾ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਰੂੰਗਾ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਲਦਵਾਨੀ, ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਮੌਸਮ ਇੱਥੇ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੀ ਆ, ਬਾਕੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਰਸਤਾ ਆਉਂਦਾ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆਹੀ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ 12-13 ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਜਾਣੇ ਆ। ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਪੂਰਾ 400 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਪਊਗਾ। ਹਲਦਵਾਨੀ ਤੋਂ 340 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਬਾਜਪੁਰ 55-60 ਕਿਲੋਮੀਟਰ। ਆਹ ਵਾ ਜੀ ਭੀਮਤਾਲ ਲੇਕ, ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਾਫੀ ਇੱਕ ਪਾਪੂਲਰ ਕਹਿ ਲਓ ਟੂਰਿਸਟ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਆ। ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਅਗਰ ਹੋਰ ਰਸਤੇ 'ਚ ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਟਸ ਹੋਣਗੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਮਾਈਕ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਮੋਟੋ ਵਲੋਗਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਹੋ ਗਈ ਆ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲੀਏ। ਮੈਂ ਸਿੰਪੋ ਬੱਚਿਆਂ ਬਵਾਲੀ, ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੀ ਦੂਰ ਇੱਥੋਂ ਕੈਚੀਧਾਮ ਆ, ਕੈਚੀਧਾਮ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਛੱਕਦੇ ਹਾਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਭਈਆ। ਹਾਂਜੀ, ਹੋ ਗਿਆ ਗਾ। ਲਓ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕੈਚੀਧਾਮ। ਹੁਣ ਆ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਜੀ ਮੰਦਰ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਰੁਕ ਕੇ 2-4 ਮਿੰਟ ਚਾਹ ਛੱਕ ਕੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ। ਕੈਚੀਧਾਮ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਆ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਆ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਖੈਰਨਾ। ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਟੱਪਦੇ ਸਾਰੀ ਖੈਰਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਦੇ ਇੱਕ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਪੁੱਲ ਆਊਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਗਾ ਰਾਣੀ ਖੇਤ ਨੂੰ। ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ 30 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਇੱਥੋਂ ਰਾਣੀ ਖੇਤ ਆ, ਅਤੇ ਆਹ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਅਲਮੋੜਾ, ਕਰਨ ਪ੍ਰਯਾਗ ਉਹ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਣਾ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਰਾਣੀ ਖੇਤ ਹੋ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਰਸਤਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੰਬਾ ਪੈਣਾ। ਅਤੇ ਰਾਣੀ ਖੇਤ ਐਂਟਰ ਕਰਦੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਰਾਈਟ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਆਹ ਰਸਤਾ ਕੈਂਟ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਟਰੈਵਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਲਮੋਸਟ ਦੁਆਰਾ ਐਂਟਰ ਕਰ ਚੱਲਿਆ, ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਹੇਮਕੁੰਡ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਦੂਰੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਆ 222 ਕਿਲੋਮੀਟਰ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 6 ਘੰਟੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਲੱਗਣਗੇ ਅਜੇ। ਹਾਂ, ਹੁਣੇ ਖਿੱਚ ਦਿੰਦਾ ਗੱਭਰੂ ਦੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚ ਲਈਏ। ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਜੀ ਦੁਆਰਹਾਟ, ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਅਜੇ ਬੜੀ ਦੂਰ ਜਾਣਾ, ਸਵੇਰ ਦਾ ਕੁਛ ਖਾਸ ਖਾਧਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਖਾ ਕੇ ਗੱਭਰੂ ਬਹੁਤ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਨਿਕਲੀਏ ਇੱਥੋਂ ਫਿਰ, ਠੀਕ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅਜੇ 6 ਘੰਟੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਲੱਗਣੇ ਹੀ ਲੱਗਣੇ ਆ। ਅਤੇ ਆਹ ਵੇਖੋ ਆ ਟੌਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਲੜਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰੀਏ ਲੰਚ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧੇ ਰੁਕਣਾ ਕਰਨ ਪ੍ਰਯਾਗ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਮਿਲਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਦੇਣੇ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਦਾਲ ਚੌਲ ਦੀ ਹਨੇਰੀ ਲਿਆਤੀ, ਅਤੇ ਬਟ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਚੱਲੀਏ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਵਲੋਗ ਵੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਵਿਜੇ UK ਵਾਲਾ ਆਹ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਚੌਖੁਟੀਆ, ਦੁਆਰਹਾਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਆਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਆ ਚੌਖੁਟੀਆ, ਅਤੇ ਚੌਖੁਟੀਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਊਗਾ ਗੈਰਸੇਣ, ਗੈਰਸੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਊਗਾ
कढ़ना पड़ा। चौखटिया पहुँचते ही इतों राइट लेना है, आ पुल तुम दिख जूगा, पुल तो राइट लेके आ रास्ता हम कढ़ना प्रयाग वालों जाऊगा। अगर तुम इधर लैफ्ट ले लेंगे तो काफ़ी लंबा घूम के आ रास्ता रामनगर निकल जूगा, आवला जाऊगा कढ़ प्रयाग, आवला रानी खेत कढ़ प्रयाग रह गया जी 76 ते गैरसन रह गया 26 किलोमीटर। तो एक मैं बड़ी इंट्रस्टिंग गल तुम दसदा हाँ, जो गैरसन आ उत्तराखंड का समर कैपिटल आ। हम गल काफ़ी पुरानी आ, ये हों कि जो उत्तराखंड स्टेटहुड की डिमांड कर रहे इतों के लोग जो स्टेटहुड की डिमांड कर रहे जो प्रोटेस्ट वगैरह चल रहे थे उदो मनिया गया कि गैरसन कैपिटल होगा। तो उस टाइम तो ही इनू समर कैपिटल ऑफ उत्तराखंड कहा जाता है। पर आ चीज़ खत्म हो गई सी जो उत्तराखंड को स्टेट का दर्जा मिलया, वो 9 नवंबर 2000 देहरादून टेंपरेरी कैपिटल ऑफ उत्तराखंड बना दिता गया। आज की डेट में कह दिता जाता है कि जी समर कैपिटल ऑफ उत्तराखंड इज़ गैरसन। तो आ चीज़ शायद बहुत घट लोगों को पता होगी, तो अगे जाके मैं तुम्हें दिखाऊँगा। तो काफ़ी वड्डा शहर उत्तराखंड का वन ऑफ द बिगेस्ट शहरों में आता गैरसन पहाड़ की गल की जाए। हम उत्तराखंड में दो रीजन ने, एक कुमाऊं रीजन एक गढ़वाल। जिथे आप जा रहे उस टाइम गुरद्वारा श्री हेमकुंड साहिब वो गढ़वाल में आता, चमोली डिस्ट्रिक्ट आता है। आ देखो जी कुदरत का नज़ारा, इन्नी सोहनी रोड आ, नाल एक घाटी आ, थले एक नदी वग रही आ। मौसम एकदम तो बदल गया, काफ़ी देर तो गर्मी लग रही थी बट हुण एकदम तो मौसम बदल गया, तो सुकून जहा आ गया थोड़ा जहा ना। बाजपुर तो पूरे 220 किलोमीटर ट्रैवल करन तो बाद आपां पहुँच चुके जी गैरसन। तो इतों कढ़ प्रयाग की दूरी रह जाती है नीयर अबाउट 45-50 किलोमीटर। तो जिदा मैं तुहानूं पहले दस्या आ समर कैपिटल ऑफ उत्तराखंड गैरसन। वैसे मैं पहले भी इतों कई बार गया वहाँ, कोई कैपिटल वाली गल इतने है नहीं, रोड का हाल बुरा सी, एरकी देखते की बनता है। लो जी कमले, दोवे कमले इकट्ठे हुए आ, बाइक सुट देने लगे सी, इतने खलोती सुट देने लगे सी। हाल कोई नहीं, तुहाडा मैं ला लिया हिसाब बहुत ज़्यादा। चलो चलिए यार है कहता सवेरे तुरंगे कोई नहीं पहचान दे तेनू, इसको इसको कवर कर कोई फोटो खिंचाने ना आए। अरे आप वही फेमस यूट्यूबर हो ना जिनका चैनल तक नहीं बन रखा। लो जी जेड़े शहर का असी बड़ी देर का इंतजार कर रहे थे वो फाइनली आ चुका है, कढ़ प्रयाग। हम यदा वेट असी कर रहे थे क्योंकि इस तो बाद जोड़ा भी रास्ता आ वह हाईवे आ, काफ़ी चौड़ा रोड आ, वधिया रोड आ। हम तिकर असी सारा रास्ता अपना सिंगल रोड से कवर किया, बट इस तो अगे नियर अबाउट 100 किलोमीटर रह जाएंगे, बट वो सारा रास्ता ऑलमोस्ट वधिया आ। लास्ट ईयर मैं आया सी, सॉरी उस तो पहले मैं आया सी, ऑलमोस्ट वो बन चुके सी। हुण मैं तुहानूं दसदा कि कढ़ प्रयाग इन्ना ज़्यादा पॉपुलर शहर क्यों आ पहाड़ा का, क्योंकि जिहड़ी नदी इधर तुसीं देख रहे हो जिहड़ी आ नदी आ वह आ पिंडर। तो हुण मैं तुहानूं दूजी नदी भी दिखाउंदा, एक नदी अगे उहदी आ रही आ वह अलकनंदा। तो इत्थे इन्हां दा संगम हुंदा कढ़ प्रयाग के अंदर, इन्हां दा संगम हुंदा, इस करके आ जगह बहुत ज़्यादा पॉपुलर आ। इत्थे ही असी जदों भी 2-3 वारी पहलों आए हैं इत्थे ही रुके हैं, तो हुण मैं इन्हां दा वेट कर रहा, तो फिर आपां कुछ खा के अगे वधदे आ। विक्की सानूं पिछे ही रोक रहा सी, मैं कहा 2 मिनट खड़ जा, एक मैं तैनूं व्यू लैके जाऊँगा जिथे इतने फूड भी वधिया मिलता है, तो इतों का व्यू चैक करो गाइस। ओ देखो जी उत्थे हो रहा वा संगम, आवा अलकनंदा, वो कौन सी नदी है, पिंडर नदी, पिंडर नदी, अलकनंदा आवा पिंडर नदी आवा, वह तुम देख रहे हो उत्थे संगम हो रहा है। आ रास्ता जोड़ा जा रहा है इधर ऋषिकेश वालू चली जाता है, इतों खाना पीना डन हो गया। हम आप जो प्लैन किया कि असी रुक रहे हैं जोशीमठ जाके,
इतों करते हैं टाटा बाय बाय। ओके भैया मिलते हैं अगली बारी, वापसी में मिलते हैं। ओके जी आप अगे आके तुम दिखाने एंड होपफुली तुम ड्रोन शॉट पसंद आया हूँ तो स्टे ट्यून्ड अगे आप होर ड्रोन शॉट अटैच कर। 85 किलोमीटर सानू होर जाना है तो वह भाई कहता कि तुम लगेगा नियर अबाउट 1.5-2 घंटे, बाकी घड़ी मेरे को है नहीं तो मैं तुम्हें एग्जैक्ट टाइम दस दिता इस दिन की होया। हम अगे जाके मिलते हैं जी। यह जगह का नाम है जी चमोली, तो इतों केदारनाथ रह जाता 130 तो गोविंद घाट रह जाता जी 69, मतलब होर 1-1.5 घंटे की वाट आ। हम जो रास्ता आप लेना वो सीधे आ, तो जिन्होंने केदारनाथ की यात्रा करनी है वह खब्बे हाथ से मुड़ सकते हैं इधर थले नू जाके, 130 किलोमीटर दूर है केदारनाथ इतों, तो आप जाना अजय 69। हम देखते हैं कि गोविंद घाट स्टे करते हैं कि जोशीमठ, बाकी हम उत्थे जाके ही पता लगेगा। बाइक लग गई जी रिजर्व, 305 किलोमीटर असं आ चुके हैं तो सही गल आखा तो मेरी उम्मीद तो ज़्यादा आ चल चुकी है सवेरे। हम दोबारा तो टैंक फुल कराने तो अगे नूं वधदे आ, भैया टैंक फुल कर दीजिए। साढ़े दिन की शुरुआत तो पहले ही चंगी नहीं हुई, मीह करके लेट हो गए, फिर नेरी करके लेट हो गए, तो रुकते रुकाते बड़ी मुश्किल से जोशीमठ तो 20-25 किलोमीटर पहले फिर रुके हैं। यदा रीज़न आ वा कि प्रभती बाइक की जी हेडलाइट आ वो काम नहीं कर रही, नेरा हो चुका है। तो हम असी जिदा मैं पहलों दसिया कि जोशीमठ ही रुकेंगे, कल सवेरे आप गोविंद घाट तो अगे चढ़ाई शुरू करा, तो कोई गल नहीं आ सब मैं तुम्हें पहले दसिया भी आ सब पार्ट आ, तुम कि ट्रैवल करते हो यात्रा पर आते हो आ सब पार्ट आ, और असं उन्होंने वेट करते हैं जिदा ही आते फिर आप निकलते हैं। मेरा हो चुका है तो उस आप जितने स्टे करना। एक गल जी वेखण वाली असं जोशीमठ ऑलमोस्ट पहुँच चुके हैं, तो वापस आने वाली गड्डिया ना बहुत ज़्यादा ने, तो मोस्ट लाइकली आ सारे बद्रीनाथ धाम दर्शन करके आ रहे हैं, पर आ गड्डिया की जी तादाद आ कतारा दी कतारा वापस आ रही ने। उधर वेखो तुम हमने चल लग दिना एक, तो जोड़ा लास्ट आ कुछ किलोमीटर जोड़ा बन रहे हैं रास्ता तो बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है, अस घटे च भर गए हैं। इन्ना वधिया रास्ता सी पहले वाला, हुण तां बुरा हाल है, बिल्कुल ही बुरा हाल है। जोशीमठ एंटर करन तो जस्ट पहलो गुरुद्वारा साहब, तो जिदा कि तुहानूं पता गुरुद्वारे विच जिहड़ा रहिण नूं थां हुंदा उह फ्री हुंदा, पर उस केस विच तुहानूं हॉल च रहिणा पैंदा, तो जिदा साडे कोल कैमरे दा समान तो काफ़ी कुछ होर भी आ, तो आपां इत्थे एक रूम लिया आ, तो आ कॉस्ट कीता सानूं 1000, तो हुण असीं चले जी लंगर छकण, फ्रैश होकर लंगर छकन चले हैं। आह वीडियो की मैं इतने करता समाप्ति, आप मेरी गल तो मक लड़ दिता, तो आह वीडियो की आप इतने करते समाप्ति, बाकी कंटिन्यू जुड़े रहो, आ यात्रा पूरी की पूरी डिटेल में रहेगी। वाहेगुरु जी का खालसा, श्री वाहेगुरु जी की फतेह।